हाय एवरीवन, आप सबका फिर से हमारे एक नई वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप सभी को स्पीकर क्लियर करने का बात बताने वाला हूं। जैसे कि अगर आपका स्पीकर मोबाइल स्पीकर में साउंड बिल्कुल भी नहीं आ रहा तो कैसे ठीक करना है आपकी वीडियो साउंड को, ताकि आपके मोबाइल में साउंड एकदम क्लियर आना स्टार्ट हो जाए। जो कि आपका साउंड बिल्कुल भी नहीं आता है, एकदम कम साउंड आता है। तो आसान तरीके से आपको एक ट्रिक बताऊँगा जिससे कि आप अपने स्पीकर को साफ़ करके अपने जो है स्पीकर को ठीक करके अपने मोबाइल का आवाज़ वापस ला सकते हो। दोस्तों, तो ये सब जानने के लिए वीडियो को पूरा एंड तक देखना है। तो क्या करना है फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ सेटिंग आपको सर्च करना है। सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन करना है। सेटिंग में ओपन करने के बाद यहाँ आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ आपको सर्च वाले ऑप्शन पे जाना है। और सर्च वाले ऑप्शन पे जाने के बाद आपको यहाँ लिखना है सी क्लियर, ठीक है, क्लियर स्पीकर, ठीक है, SPAAR स्पीकर। जितना ऐसे के लिए मैंने लिखा सर्च किया तो देख सकते हैं फर्स्ट में ही आपका दिखेगा क्लियर स्पीकर का ऑप्शन। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है सिंपली। और क्लिक करने के बाद यहाँ आपको इस प्रकार का ऑप्शन दिखेगा। तो नीचे आप देख सकते हैं कि स्टार्ट का ऑप्शन है। आप स्टार्ट पे जैसे ही क्लिक करेंगे देख सकते हैं इस प्रकार का साउंड होता है। और साउंड होने के बाद आपका मोबाइल वाइब्रेट होगा और इससे पूरा आपका जितना भी मोबाइल में जो धूला होता है दोस्तों, ये आपका क्लियर होता है, ठीक है। और धूले की वजह से ही आपका मोबाइल में डन। तो क्या होता है, आपका मोबाइल पूरा वाइब्रेट होकर पूरा साउंड करेगा आपका स्पीकर, ताकि जितना भी आपके स्पीकर में जो है कचरा धूल वगैरह जमा हो पूरा एकदम इतना ज़ोर से साउंड करेगा ताकि आपका धूल पूरा अपने ऑटोमेटिक आप निकालने लगेगा दोस्तों, पूरा धूल, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको स्पीकर क्लीनिंग करना है दोस्तों, ताकि आपका मोबाइल हर हफ्ते में आपको 2-3 बार करते रहना है, ताकि आपके मोबाइल में जो है धूल ना बैठे और आपकी स्पीकर ख़राब ना हो जाए। इसको आपको बार बार करते रहना है ताकि आपके स्पीकर जो है क्लियर रहेगा, ज़रा सा भी धूल नहीं रहेगा। तो यही है ट्रिक दोस्तों, ताकि आप आसानी से अपने मोबाइल के स्पीकर को ठीक कर रख सकते हैं और सेफ्टी भी। तो चलिए, आई होप कि आप लोगों को समझ में आ गया कि कैसे मोबाइल क्लीन करना है आपके स्पीकर को। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर लीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा।